जिंदाबाद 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 जेबी साहब जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। गोली की सरकार नहीं चलेगी नहीं चलेगी, तो तमंचों की सरकार नहीं चलेगी। स्वास्थ्य मंत्री इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, स्वास्थ्य मंत्री इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, स्वास्थ्य मंत्री इस्तीफा दो। इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। की सरकार पिछले 23 में से 20 साल रही है, उनके राज में ये स्थिति बन रही है कि 1 महीने पहले इंदौर में ही चूहों के कारण 2 बच्चों की मृत्यु हो गई थी और 1 महीने बाद आज फर्जी दवा के कारण आज 23 बच्चे और खत्म हो गए हैं। ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ा पाप है जो भाजपा सरकार कर रही है। हम इसमें यही मांग करेंगे कि जल्द से जल्द जो भी इस पे दोषी लोग हैं उन पर कार्रवाई की जाए। मैंने सुना है कि अब तक सिर्फ जो डॉक्टर थे उन पर कार्रवाई की गई है और जो दवाई कंपनी का मालिक है उस पर एफआईआर की गई है, लेकिन उनका क्या होगा जो बड़े बड़े पदों पर भोपाल में बैठे हैं और जिनके कारण ये फर्जी दवाइयां क्रय की जा रही हैं। क्योंकि हम सब जानते हैं जो टेंडर दवाइयों का होता है वो तो भोपाल से तय होता है। खुद कौन सी दवाई खरीदनी चाहिए है वो स्वास्थ्य मंत्री तय करता है, बड़े बड़े अधिकारी जो भोपाल में बैठे हैं वो तय करते हैं, लेकिन उनमें से एक पर भी ना कार्रवाई हुई है, ना कोई बड़ा बड़ा मंत्री जो सब बड़े बड़े पदों पर बैठे हैं, ना उन्होंने नेतृत्व के आधार पर इस्तीफा दिया है। हम आज यही मांग करते हैं गुना कांग्रेस की तरफ से। आज कैंडल मार्च निकाला है और विरोध किया है कांग्रेस ने। जी, छिंदवाड़ा में जो दुखद घटना हुई थी जिसमें कि फर्जी दवाई के कारण लगभग पिछले 3 दिनों में 23 बच्चे ऐसे छिंदवाड़ा के हैं जिनका स्वर्गवास हुआ है। आश्चर्य की बात यह है कि इस पूरे घटना के बाद ना स्वास्थ्य मंत्री ने जिम्मेदारी ली है, ना उनने पद से इस्तीफा दिया है, जबकि 1 महीने में ये दूसरी घटना है। आपको याद होगा 1 महीने पहले ही इंदौर एमवाई अस्पताल में 2 नवजात शिशुओं का चूहों के काटने से उनकी मृत्यु हो गई थी और 1 महीने बाद पुनः छिंदवाड़ा जिले में 23 बच्चों की मृत्यु हुई है। ये बहुत ही दर्दनाक घटना है। राष्ट्रीय स्तर पे इस पर चर्चा हो रही है कि आखिर ये कैसी भाजपा सरकार है जो अस्पतालों में जहर बंटवारी है। कांग्रेस की क्या मांग है? हमारी मांग है कि तत्काल स्वयं स्वास्थ्य मंत्री इस्तीफा दें, क्योंकि आखिर जो दवाइयाँ क्रय होती हैं पूरे प्रदेश भर में, ये पूरे टेंडर प्रदेश स्तर के होते हैं और आखिर ऐसा क्या कारण है कि जब इतने अच्छे और बड़ी कंपनियां हैं, फार्मास्यूटिकल कंपनियां हैं जहाँ से वो सामान क्रय कर सकते थे, लेकिन ऐसा क्या कारण था कि इस भ्रष्ट भाजपा सरकार ने ऐसे फर्जी कंपनियों से दवाइयाँ क्रय की जो दवाई नहीं जहर बांट रहे थे। तो इसलिए हम ये मांग करते हैं कि तत्काल मध्य प्रदेश स्वास्थ्य मंत्री जो स्वयं उप मुख्यमंत्री हैं राजेंद्र शुक्ला जी वो इस्तीफा दें। ऋषिका पिपरे उम्र 5 साल, विकास रघुवंशी उम्र 5 साल, हितांश सोनी उम्र 4 साल, चंचलेश